दोस्तों नमस्कार। इस वक्त फरीदाबाद में हूँ और एक बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट मिला यहाँ पे हनीमैक्स का। और आइए जानते हैं इसके बारे में, इन्हीं से जानते हैं। आपका नाम क्या मैडम? मेरा नाम रिंकी है। मैं गांव सुनपेड़ से हूँ और मैंने ये हनीमैक्स लिया है। मुझे इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिले हैं। यानी कि मेरे गले में ना खांसी थी और गले में घड़घड़ सा मलगम सा बहुत ज़्यादा आ रहा था। ओके। और तब से मैंने ये लिया है। मुझे बहुत आराम है और जुकाम भी बहुत ज़्यादा था मुझे, और मेरे बच्चे भी इसको ले रहे हैं। मेरे हस्बैंड ने भी लिया, उनके भी खांसी थी, यानी एह निकलता था उनके मुंह से, और अब उनको बहुत आराम है। कितने दिनों से लगभग खांसी थी और खरखर थी? 10-15 दिन से खांसी थी। और आपने कब लिया है? ये सैटरडे को लिया था मैंने। तो आपको अच्छा महसूस हो रहा है इससे? बहुत अच्छा महसूस हो रहा है सर, सबको लेना चाहिए इसको। ओके। बाज़ार में भी बहुत सारे कफ सिरप आते हैं, तो उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? सर बाज़ार के कफ यानी कि मेरे जीजू लेके आए थे, 150 रुपये की थी वो भी। उससे मैंने वो भी ली थी, उससे भी कोई आराम नहीं हुआ सर। तब से पर फिर मैंने ये सोचा मैं क्यों ना इसमें से हनीमैक्स को लेके देखूं। बिल्कुल, हनीमैक्स वास्तव में बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है और सभी को लेना चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है कि जो एक बार इसको यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली उनको पसंद आएगा और कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आराम देता है। और चाहे खाली खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे सर्दी जुकाम हो, चाहे अस्थमैटिक के सिम्टम्स हो, बहुत अच्छा काम करता है। ओके, थैंक यू सो मच।